सैमसंग के जितने भी ए सीरीज़ के फ़ोन हैं, फ्लिप फ़ोन्स हैं, उन सब में ऐसे वाले जो कनेक्टर्स लगे हैं ये बहुत ही ज़्यादा इशू देते हैं। अभी आप देखिए कि यहाँ पे एक A53 वाला फ़ोन भी है, इसमें भी सेम इशू है, इसमें ग्राफिक्स नज़र नहीं आते। और ये वाला जो फ्लिप फ़ोन है इसमें ये वाला इशू है। अब मैंने बहुत सारे कनेक्टर्स जो है इसके ऑलरेडी रिप्लेस कर रखे थे इसके अंदर, तो आप देख सकते हो कि क्या होता है, बहुत सारे कनेक्टर्स जो है मार्केट वाले वो काम नहीं करते ठीक से, उस वजह से फिर इसमें दिक्कत आती रहती है। अब मैंने तो चलो कोई ना कोई अरेंज करके इसमें लगा दिया है और अभी अब काम चल रहा है इन फ़ोन्स का, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट है कस्टमर्स के लिए, क्योंकि बिना कुछ किए अगर उनको ऐसा तकलीफ़ आ रहा है और हज़ार 1500 रुपये एक झटके में उनके जा रहे हैं बिना कुछ किए, तो फिर ये बहुत ख़राब चीज़ है सैमसंग के लिए। बहुत ही डिसअपॉइंटेड है कस्टमर्स जो है वो डिसअपॉइंट हो जाते हैं इस चीज़ की वजह से। तो थोड़ा सा इनको ये वाले जो कनेक्टर्स है उनको चेंज करना चाहिए। हम तो चलो कमा ही रहे हैं, हमारा तो काम चल ही रहा है, वैसा कोई शॉर्ट